गाइस जबलपुर में ये दीदी सर्व कर रही हैं बेस्ट व्हाइट सॉस पास्ता, सैंडविच, बर्गर, चीज गार्लिक सैंडविच, मोहितो और भी बहुत कुछ। यहाँ का मेन्यू स्टार्ट होता है मात्र 70 रुपए से। हम आए हैं बल्ले बल्ले बाइट्स जो लोकेटेड है सागर गहरे के पास। एंड सच में मैंने जबलपुर का वन ऑफ द टेस्टीएस्ट व्हाइट सॉस पास्ता यहीं का है। इतना क्रीमी और लाजवाब व्हाइट सॉस पास्ता, साथ ही में इनका गार्लिक चीज सैंडविच और पनीर बर्गर की तो बात ही निराली है। रील में जो जो चीजें आप देख रहे हो ये चीजें तो मस्ट ट्राई हैं और अब ये प्लेस मेरी फेवरेट भी बन चुकी है। माँ बेटियों द्वारा चलाया जा रहा ये स्टॉल आपको स्ट्रीट फूड में हेवन दिखा देगा। पास्ता के साथ यहाँ पर रैप्स, बर्गर, कुल्लट, पिज्जा, मैगी, फ्राइज सब अंडर 200 रुपीज मिलने वाले हैं। MLB स्कूल सागर गहरे के पास आपको ये मिल जाएंगे। तो सेव एंड शेयर कर दो ये रील अपने सारे दोस्तों में और कमेंट्स में बताना कैसा लगा।